इस नाम से आंदोलन शुरू किया है जो सरकार महाराष्ट्र के वादा खिलाफी कर रही है इस सरकार ने किसानों को कर्ज मुक्त करने का आश्वासन दिया था इस सरकार ने लाडली बहन को इक्कीस देने का आश्वासन दिया था इस सरकार ने किसानों को ओ, जिसको हम मराठी में हमी भाव कहते हैं, वो देने का वायदा किया था इंश्योरेंस के बारे में एक रुपया का पीक इंश्योरेंस सरकार ने बंद किया है और सब ये जो जो वादा खिलाफ भी सरकार ने किया है इसके खिलाफ शिवसेना आज से आठ दिन पूरे मराठवाड़ा में हर तालुका हर गांव में आंदोलन करने जा रही है हर गांव में तो आंदोलन होगा लेकिन करीब करीब साढ़े उन्नीस सौ गांव में शिवसेना की छोटी छोटी गांव बैठक होने वाली है शिवसेना मोर्चा निकालने वाली तहसील पे शिवसेना जाम आंदोलन करने वाली है और इस प्रकार किसानों के इस मुद्दे को शिवसेना उठा के सरकार को क्या हुआ तेरा वादा ये सवाल पूछने वाले ये आंदोलन शिवसेना का है उद्धव जी ठाकरे साहब के नेतृत्व में ही मार्गदर्शन में ही आंदोलन हो रहा है ये आंदोलन हम करेंगे तो इसमें उद्धव जी के घरों पर भी जाएगा घरों पे जाने का मतलब गलत लेने की जरूरत नहीं घरों पे जाने का उद्देश्य कहीं नहीं जहां उनका कार्यालय होंगे जहाँ वो मिलेंगे वहाँ उनकी इच्छा से हम जाएंगे ऐसा कोई मंत्रियों को तकलीफ देना या विधायकों को तकलीफ देना ये उद्देश्य हमारे इस आंदोलन का नहीं भले सत्ताधारी पार्टी की हो लेकिन उनको मिल के उनके पार्टी ने जो वादा किया था उसकी याद हम उनको मिलके देंगे ऐसी अफवाह जब से चुन के है जब से हो रही, इस सेशन में कह रही है मुद्दे को लेकर रहेंगे का मुद्दा तो उठाना पड़ेगा ना जो बातें जनता उठा रही है सिंदूर ऑपरेशन के बारे में उसका जवाब तो सरकार को देना पड़ेगा सेना सेना के चीफ कह रहे हैं कि हमारे क्या हुआ हमारे इसके किस प्रकार हमारे जो आर्मी को जो जो मिलता है उसको कैसी देरी होती है युद्ध में पाकिस्तान ने क्या किया अमेरिका का रोल क्या था ये तो सवाल हम तो पूरे विरोधी पक्ष उठाए गए जी बेंगलोर में जिस तरह से उसमें गलत हुआ है जिस प्रकार प्रशासन ने यह आने वाले लोगों के बारे में न्यू प्लानिंग करने की जरूरत है या प्रोग्रामी प्रोग्रामी अलाउ नहीं करने ऐसा नहीं करना था पालक मंत्री मनाल तुम्हें आमदार खासदार जाऊन आंदोलन कर रहा त्यापेक्षा शेतकऱ्यांच्या बांधवर धुऊन आंदोलन करा आमदार मंत्र्यांच्या घरासमोर नाचू नका मला वाटतं ज्याला पासष्ट कोटीचं टेंडर घेणाऱ्याला या आंदोलन शिकवण्याची गरज आहे धन्यवाद पाटील मी गेल्या दोन तीन वर्षांपासून परमिटेड ह्या कंपनीशी जोडलेली आहे त्याच्यात माझी काही इन्व्हेस्टमेंट आहे इथे इन्व्हेस्टमेंट करण्याचा सगळ्यात महत्त्वाची गोष्ट आहे की गेल्या गेल्या काही वर्षांमध्ये मी जे बघितले की नाशिकमध्ये भरपूर अशा कंपन्या आहेत ज्या फसवणूक करतात काही वर्षातच काही महिन्यांमध्ये त्या गायब होऊन जातात पर्ट्रेटमध्ये ही एक गोष्ट सर्वात महत्वाची की त्यांचं ई कॉन्टॅक्ट नोट आहे ज्याच्यामध्ये त्यांनी माझ्या प्रिन्सिपलची पूर्ण जबाबदारी घेतली की इव्हन कंपनी जर वाईंड अप करायची वेळ जरी आली तरी कंपनी माझे प्रिन्सिपल सेफ राहील जे सिक्स महिन्यांमध्ये ते मला रिटर्न करू शकतात यांचे पर्सेंट जे मंथली रिटर्न आहे ते पण फिक्स आहेत जे तुमच्या इन्व्हेस्टमेंट केल्यानंतर पुढच्या काही पंधरा ट्रेडिंग डेज मध्ये ते तुम्हाला पडत मिळतात ह्या ज्या काही गोष्टी आहेत ज्या ट्रस्टेबल आहेत आणि त्यामुळेच मला इथे इन्व्हेस्टमेंट तर जास्तीत जास्त इथे इन्व्हेस्टमेंट करावी फायदा करून घ्यावा